अल्कोहल का जो डाइजेशन होता है, जो शराब लोग सेवन करते हैं, उसका एक्चुअली में जो पाचन होता है वो अमाशय के अंदर ही होता है। इसी कारण से ये जो अमाशय में जो शराब का जो पाचन होता है, कई बार क्या होता है कि लीवर बड़ा फैटी हो जाता है ना, तो उस रोग को हम लीवर सिरोसिस के नाम जानते हैं, जिसको हम यकृत सिरोसिस कहते हैं, क्योंकि उसमें लीवर में सूजन आ जाता है। कई बार ऐसा तो लीवर फेल भी हो जाता है और आदमी उसकी वजह से उसकी मौत भी हो जाती है। तो शराब हेल्थ इंजूरियस, मतलब शराब जो है वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक ही है, क्योंकि शराब बहुत होती है खराब। तो शराब का सेवन स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। तो